गाइस आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप ट्रेंडिंग मीम्स के साउंड इफेक्ट को कहां से डाउनलोड करोगे। क्योंकि आज के डेट में मीम्स वीडियो के साउंड इफेक्ट को काफ़ी तेज़ी से यूज किया जा रहा है, चाहे वो कॉमेडी वीडियो में हो, चाहे वो प्रैंक वीडियो में हो, चाहे वो किसी अदर कैटेगरी के वीडियो में हो। इस तरह के मीम्स वीडियो के साउंड इफेक्ट को अपने वीडियो में यूज करके लोग लाखों छाप रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि ये साउंड इफेक्ट आपको कॉपीराइट फ्री मिल जाता है। आप इसे बिना कॉपीराइट इशू के अपने वीडियो में यूज कर सकते हो। तो इस वीडियो को स्किप किए बिना पूरा एंड तक वॉच कीजिएगा ताकि आपको सब कुछ अच्छी तरह से समझ में चल आए। उससे पहले चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर क्लिक कर कॉल पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई तरह का वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक जाए और आप इस वीडियो को देख सको। तो चलिए गाइस फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउजर में इस प्रकार से आ जाना है। आने के बाद यहाँ सर्च बार में लिखेंगे माई इंस्टेंट्स, इस प्रकार से लिखना है माई इंस्टेंट्स और सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद आप देख सकते हैं माई इंस्टेंट्स का जो वेबसाइट यहाँ पर शो कर रहा है, सिंपली इसमें क्लिक करना है। क्लिक करते हैं यहाँ पर ढेर सारा आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, देख सकते हैं वाइन बूम, नथिंग बीट्स, ठीक है। और ऐसे जैसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर ढेर सारा आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाता है। ठीक है, देख सकते हैं बेबी लाफिंग। चलिए सबसे पहले मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। प्ले करने के लिए क्या करेंगे, देख सकते हैं सबसे पहले मैं ये वाला आपको प्ले करके सुनाता हूँ। ठीक है, वाइन बूम वाला प्ले करने के लिए क्या करेंगे, देख सकते हैं ये जो रेड बटन है, सिंपली इसमें एक बार टैप करेंगे। देख सकते हैं इस प्रकार से आप प्ले कर सकते हो। ठीक है, और यहाँ पर ढेर सारा और साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, चलिए मैं आपको बेबी लाफिंग वाला प्ले करके आपको सुनाता हूँ, ये वाला। ठीक है, देख सकते हैं इस प्रकार से आप प्ले करके सुन सकते हो। ठीक है, उसके बाद यदि आपको साउंड इफेक्ट ढूंढने में यहाँ पर परेशानी हो रही है तो आपको क्या करना है, देख सकते हैं यहाँ पर राइट साइड कॉर्नर में सर्च बार का ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। ठीक है, सिंपली इसमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जिस तरह से साउंड इफेक्ट चाहते हैं सिंपली यहाँ पर लिख लेना है यहाँ सर्च बार में। ठीक है, जैसे मैं शेड चाहता हूँ तो यहाँ पर लिख लेंगे शेड। शेड लिखने के बाद इस प्रकार से सर्च कर देना है। आप देख सकते हैं आप जितना भी यहाँ पर साउंड इफेक्ट आएगा वो शेड ही आएगा। ठीक है, चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। चलिए सबसे पहले मैं ये वाला आपको प्ले करके सुनाता हूँ। ठीक है, देख सकते हैं इस प्रकार से शेड साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, उसके बाद और यहाँ पर आपको ढेर सारा शेड साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएगा। उसके बाद यदि आपको फनी चाहिए तो सबसे पहले आपको फिर से क्या करना है, सर्च बार में यहाँ पर आना है और यहाँ पर लिखेंगे फनी और इस प्रकार से सर्च करना है। अब यहाँ पर जितना भी खुलेगा वो सब फनी साउंड इफेक्ट ही खुलेगा। ठीक है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ ये जो है ग्रीन वाला, ये हंसने वाला। ठीक है, चलिए मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। देख सकते हैं उसके नीचे में आप देख सकते हैं ये वाला है चलो वाला। ठीक है, जो बच्चा बोलता है चलो वही वाला। चलिए मैं आपको प्ले करके यहाँ पर सुनाता हूँ। ठीक है, इस प्रकार से ढेर सारा साउंड इफेक्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब आप इसे डाउनलोड कैसे करेंगे, डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, देख सकते हैं सबसे पहले चलिए मैं ये जो बच्चा वाला जो है चलो वाला उसको मैं आपको डाउनलोड करके यहाँ पर दिखाता हूँ। ठीक है, डाउनलोड करने के लिए क्या करेंगे, देख सकते हैं यहाँ जो लिखा हुआ चलो ये वाला, सिंपली इसमें क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर शो करता है। ठीक है, आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, थोड़ा सा नीचे आ जाना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड MP3 का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। ठीक है, सिंपली इसमें क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका जो साउंड इफेक्ट है वो डाउनलोड हो जाएगा और आपका गैलरी में जाकर सेव हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए मैं आपको गैलरी लेकर चलता हूँ और वहाँ पर आपको सुनाता हूँ। ठीक है, यहाँ से बिग चलाता हूँ, गैलरी में चलता हूँ। यहाँ आने के बाद आप देख सकते हैं ये ऑडियो वाला सेक्शन में आते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर में देख सकते हैं चलो MP3 यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। ठीक है, चलिए मैं आपको प्ले करके सुनाता हूँ। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आप भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हो, यूज करके अपने वीडियो को वायरल कर सकते हो। तो आई होप सो गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पेज पर देख रहे हो तो पेज को फॉलो कर दीजिएगा। चलिए गाइस मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।